नमस्ते। आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ हैं और कुशल मंगल हैं। बात करेंगे आज खर्राटे आना। खर्राटे आना क्यों आते हैं और क्या कुछ सरल अभ्यास के माध्यम से हम इस खर्राटे की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। कारण थोड़ा सा जान लेते हैं, फिर निवारण की बात करते हैं। खर्राटे का सबसे प्रमुख कारण है सोते समय, जब नाक और गले के बीच में जो नरम झिल्ली होती है वह हिलता है। नरम झिल्ली हिलता है तो सांस लेने में दिक्कत होती है। हवा के प्रवाह से जब वो झिल्ली वाइब्रेट करता है, कंपन पैदा होता है, तब खर्राटे आने शुरू होते हैं। ये सबसे प्रमुख कारण है खर्राटे आने का। और कुछ कारण की बात करें तो नाक और गले के बीच में जो मांसपेशियां हैं वहां अगर कमजोरी आ रही है तो भी श्वास की नली पे दबाव पड़ता है और खर्राटे आने लग जाते हैं। अगर कोई व्यक्ति अत्यधिक अल्कोहल का सेवन करता है तो गले की मांसपेशियां कमजोर पड़ जाती हैं और उन्हें भी खर्राटे की समस्या होती है। बढ़ती उम्र के साथ भी ये समस्या होती है, क्योंकि बढ़ती उम्र के साथ भी मांसपेशियां कमजोर होती है। गला संबंधित रोग है तो खर्राटे आने की संभावना बढ़ जाती है। मोटापा बहुत है तो स्वाभाविक है गर्दन पर भी चर्बी ज्यादा होगा। गर्दन पर चर्बी ज्यादा होगा, श्वास नली पे दबाव पड़ेगा और फिर खर्राटे की समस्या शुरू हो जाएगी। ये प्रमुख कुछ कारण है जो कि खर्राटे आते हैं। अब खर्राटे आते हैं तो नींद की समस्या शुरू होती है। नींद की समस्या शुरू होगी तो हेडेक की समस्या भी शुरू होगी। मानसिक विकार उत्पन्न हो जाते हैं, आप चिड़चिड़े होने लगते हैं। ये सब कुछ कारण है, लक्षण है। अब बात करते हैं कुछ सरल से अभ्यास की। कुछ सरल से अभ्यास मैं आपको बताऊंगा, नियमित करेंगे, ये खर्राटे की समस्या आपकी जाती रहेगी। अभ्यास करते हैं और इसको समझते हैं, जिसमें सबसे पहला अभ्यास आता है कपालभाति का। कपालभाति अभ्यास करने के लिए सीधा बैठ जाते हैं, कमर गर्दन पीठ सीधी होनी चाहिए। आप पालथी लगाएं, अर्ध पद्मासन लगाएं, पद्मासन लगाएं। अगर आपका शरीर बहुत भारी है, आपको सीधा बैठने में दिक्कत होता है, तो आप एक तकिया ले लें, पीलो ले लें, उसके ऊपर बैठ जाइए। उसके ऊपर बैठते ही आपका कमर तनाव मुक्त हो जाता है और आपका बैक स्ट्रेट हो जाता है ऑटोमेटिक। इस प्रकार से बैठ जाते हैं। अभ्यास हमेशा आंखें बंद करके करते हैं, फील करते हुए। कपालभाति अभ्यास झटके से श्वास को बाहर फेंकने की क्रिया है। झटके से श्वास बाहर फेंकते हैं, लेने की प्रक्रिया अपने आप हो जाती है। तो अभ्यास करते हैं और इसको समझते हैं। इस प्रकार से बैठते हैं, ध्यान से देखेंगे। जैसे ही सांस बाहर छोड़ेंगे आपका पेट अंदर की तरफ जाएगा। इस प्रकार से देखेंगे। मध्यम गति से, मध्यम गति से आप करेंगे, आप ज़्यादा कर पाएंगे। 3 से 5 मिनट लगातार इसका अभ्यास करें। 3 से 5 मिनट लगातार इसका अभ्यास करें, सुबह सुबह खाली पेट। 3 से 5 मिनट सुबह खाली पेट आप इसका अभ्यास करेंगे। अगले अभ्यास, अगला अभ्यास है भस्त्रिका प्राणायाम का। भस्त्रिका प्राणायाम ध्यान से देखेंगे, स्थिति वही रहेगी। सांस भरते हुए दोनों हाथ ऊपर की तरफ और सांस छोड़ते हुए दोनों हाथ आपकी जंघा पर, इस प्रकार से। मैंने किया 3-4 बार, आप करेंगे कम से कम 30 बार। ज्यादा से ज्यादा सांस लेंगे और ज्यादा से ज्यादा सांस बाहर निकालेंगे।
जिन्हें हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है वो मध्यम गति से लेंगे, और जिन्हें ऐसी कोई समस्या नहीं है वो तेज गति से लेंगे और तेज गति से छोड़ेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा सांस बाहर निकालेंगे। 30 बार, 30 टाइम्स। एक बहुत ही बेहतरीन क्रिया है, उसको भी समझते हैं। स्थिति वही रहेगी। इस प्रकार से हाथ रखें, ऊपर की तरफ देखेंगे, सांस भरते हुए ऊपर की तरफ जाएंगे, कम से कम 30 बार, आंखें बंद करके। आंखें बंद करके कम से कम 30 बार पेट खिंचाव गले में होगा, उसको फील करते हुए। ये 3 सरल से अभ्यास हुए। चौथा सरल सा अभ्यास अनुलोम विलोम प्राणायाम का। तो बाईं नासिका से पूरा श्वास बाहर छोड़ते हैं और बाएं से ही शुरू करते हैं लेना। धीरे धीरे लयबद्ध लगातार ज़्यादा से ज़्यादा सांस बाईं तरफ से लेंगे, दाहिने से छोड़ देंगे, फिर दाहिने से लेंगे, बाएं से छोड़ देंगे, फिर बाएं से लेंगे, दाहिने से छोड़ देंगे। दोनों तरफ से आना जाना शुरू करना है बाईं तरफ से, और फिर आखिरी में बाईं तरफ से ही पूरा श्वास बाहर छोड़ते हुए और रिलैक्स करेंगे। 3 से 5 मिनट का यह अभ्यास है। इस प्रकार से ध्यान से देखेंगे। जितना समय सांस लेने में लगे, कोशिश करें उतना ही समय सांस छोड़ने में लगे। ज़्यादा से ज़्यादा लेना और पूरा का पूरा बाहर निकालना। 3 से 5 मिनट का यह अभ्यास है। खराटे की समस्या को दूर करने का सर्वश्रेष्ठ अभ्यास मैं बता रहा हूं आपको, उसको ध्यान से देखिए। उज्जाई प्राणायाम। उसके लिए स्थिति वही रहती है, सीधा बैठते हैं, ठुड्डी को लगाते हैं छाती से, और यहीं पर नाक से सांस भरते हैं। नाक से सांस जब आप भरेंगे तो गला संकुचित है। जो सांस आप ले रहे हैं आपके गले में घर्षण करता हुआ अंदर जाता है। ऑक्सीजन जब यहाँ पे घर्षण करेगा तो आपकी समस्या जो है खराटे लेने की, उसमें बहुत ज़बरदस्त लाभ होता है। इस प्रकार से ध्यान से देखें। आपने देखा सांस भरते समय गले में संकुचन होने की वजह से किस प्रकार से आवाज़ आती है। 30 बार। ये कुछ सरल से अभ्यास है। नियमित सुबह सुबह आप इसका अभ्यास कर लें, आपके खर्राटे जो आते हैं उसकी समस्या धीरे धीरे चली जाती है। 100%। अभ्यास में लीजिए, लाभ उठाइए। साथ ही वीडियो को लाइक करें, मुझे फॉलो कीजिए, वीडियो को शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा सकें। और यूट्यूब पर देखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। आप सबका मंगल हो।